नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी एचपी ऑफिशियल पर। तो आज जो है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा जो है एक बड़ी अपडेट सामने आई है। तो आज दिनांक है 12/1/2022 तथा आज की दिनांक में जो है पोस्ट कोड 818 जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो है टाइपिंग शेड्यूल फिर से जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीवियस डेट 27/8/2021 जिनकी टाइपिंग होनी थी उनकी जो टाइपिंग है 1/2/2022 को होगी। आप अपने टाइपिंग का शेड्यूल उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है पोस्ट कोड 817 के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उनका जो टाइपिंग शेड्यूल है वो बहाल हो गया है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से आज क्या आई है। तो जो नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो कि हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से आज आई है ये है यहाँ पर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ रिटन ऑब्जेक्टिव टेस्ट पोस्ट कोड 860 आर्टिस्ट ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। यहाँ पर जो है इसके लिए रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं जिसके लिए जो है 20 कैंडिडेट्स हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा सिलेक्ट किए हैं तथा 28 जनवरी को जो है इनकी जो है 9:30 बजे इवैल्यूएशन प्रोसेस हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन के ऑफिस में जो है कंडक्ट करवाई जाएगी। तो दोस्तों यही थी आज की अपडेट। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें तथा शेयर ज़रूर करें तथा यदि आपकी कोई क्वारी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ। जय हिंद, जय हिमाचल। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। धन्यवाद।